अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग? जी, आप सब लोग ठीक होंगे अल्लाह के फजलो करम से। आज मैं आपके साथ एक होम रेमेडी शेयर करने लगी हूँ। अगर आप इसका इस्तेमाल करें तो किसी भी किस्म की खांसी है उसमें आपको आफाका हासिल होगा। तो उसके लिए आपने क्या करना है कि 1/4 टीस्पून पिसी हुई काली मिर्च लेनी है और 1 टीस्पून शहद, इन्हें आपस में मिक्स करके आपने रात सोने से पहले लेना है और इसके बाद आपने कुछ नहीं खाना। इंशाल्लाह सुबह तक खांसी बेहतर हो जाएगी। ऐसा 2 या 3 दफा करने से इंशाल्लाह खांसी चली जाएगी। शुक्रिया। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज आप मुझे सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम।